हेलो दोस्तों, ये है HP पवेलियन G4 सीरीज़ का लैपटॉप है। हम आज बताएंगे किस तरीके से इसकी रैम को अपग्रेड करते हैं। जैसा कि इसमें इंटरनली अभी 2 GB रैम है, किस तरीके से हम करते हैं आपको दिखाते हैं अभी। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये HP पवेलियन G4 सीरीज़ का लैपटॉप है। आइए हम इसके अंदर के पैनल को खोलते हैं। ये है इसका अंदर का पैनल, पीछे का बैक। हमें ये पैनल खोलना है, इस पैनल को खोलना है। और उसके बाद हम बैटरी निकालेंगे। फिर उसके बाद यहाँ से लॉक होते हैं। आप यहाँ से लॉक करके देखिए, खुल गया। ये हमारी हार्ड डिस्क है, 500 GB की हार्ड डिस्क है। ये हमारी रैम है, ये 2 GB की रैम जो इसमें लगी हुई है, इसे ही हमें निकालना है। ये हमारे वाईफाई कार्ड है, ये वाईफाई कार्ड है। इस रैम लगी हुई है, देखिए इसमें एक स्लॉट दिया हुआ है, एक एक्सटर्नल स्लॉट देख रहे हैं आप, यहाँ पे एक्सटर्नल स्लॉट दिया हुआ है। इसी में हम अपनी 2 GB रैम को ऐड करें। देखिए 2 GB रैम यहाँ पे रखी हुई है। किस तरीके से हम 2 GB रैम को लगाएंगे, यहाँ पे इस तरीके से रैम को लगाया और हम अच्छे से लॉक करेंगे इसको। अभी ये अच्छे से लॉक नहीं हुई है। देखिए ये रैम लग चुकी है। रैम लगने के बाद आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए पूरे स्लॉट अंदर चले गए हैं, बिल्कुल जा चुके हैं स्लॉट अंदर। अब हम इसके पैनल को बंद करेंगे, जैसे हमने खोला था इसको। तो पहले हम यहाँ पे इस तरीके से पैनल बंद करें। पैनल बिल्कुल लॉक हो चुका है। अब हम इसे पेच से, स्क्रू से इसको टाइट करेंगे। देखिए बिल्कुल लॉक हो चुका है, ये बिल्कुल लॉक हो चुका है। उसके बाद हम इसकी बैटरी को लगाएंगे। बैटरी लॉक हो चुकी है, ऑन करेंगे। हमारा सिस्टम बिल्कुल ऑन हो चुका है। अब हम इसकी कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, देखते हैं 2 GB या 4 GB कितने रैम शो कर रही है। देखिए हमारी रैम यहाँ पे 4 GB शो करने लगी, 4 GB। देखिए 4 GB रैम हमारी शो कर रही है। 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम देख सकते हैं। अब हमारा सिस्टम काफ़ी स्लो पहले चल रहा था, अब काफ़ी अच्छा हो चुका है। आप 8 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं अपनी रैम को। मैंने 4 GB की है, आप चाहें तो 8 GB भी कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नई नई ट्रिक के साथ हम अगले बार फिर मिलेंगे। अगली बार कुछ नया